الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم عزیز ساتھیو قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے یہ سورہ زمر کی ورس نمبر 33 ہے ترجمہ یہ ہے کہ اور وہ شخص جو آیا سچائی کے ساتھ وصدق بہ اور وہ شخص کے جس نے اس سچائی کو قبول کیا اولئک هم المتقون اور ایسے ہی لوگ وہ ہیں کہ جو اللہ کی نگاہ کے اندر تقویٰ والے ہیں مفسرین کرام کے کئی اقوال ہیں اس آیت مبارکہ کے تعلق سے جس کے اندر سے ایک خیال یہ ہے کہ والذی جاء بالصدق وہ شخص جو سچائی کو لے کر کے دنیا کے سامنے نمودار ہوا ظاہر ہوا وہ شخصیت کسی اور کی نہیں بلکہ نبی آخر الزمان مدینہ کے تاجدار فخر موجودات سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور جس شخص نے اس شخصیت کے لائے ہوئے اس سچائی کو اس دین کو قبول کیا وہ شخصیت کوئی اور نہیں بلکہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت اس سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں آج آپ کے سامنے خلفائے اربعہ کے اندر سے جو پہلے خلیفہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ان کے حیات ان کے اعمال اور ان کی زندگی کے اوپر آپ کے سامنے کچھ روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا آج یہ آپ کو معلوم ہے کہ زمانہ جاہلیت کے اندر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے اعلان سے قبل بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں بہت اچھے ہم نشی اچھے دوست اور اچھے ساتھی تھے دونوں دونوں عمر کے اعتبار سے بھی ہم عمر ہیں ایک دو تین سال کا فرق ہے بس کچھ زیادہ نہیں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام ان کا اصل میں عبد الکعبہ تھا کعبہ کا بندہ نبی آخر الزمانے اسلام کے اندر جو سب سے پہلے نام کو چینج کیا ہے بدلا ہے وہ یہی نام ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ عبد الکعبہ سے ہٹا کر آپ نے اس کو عبداللہ کر دیا کعبہ کا بندہ نہیں عبداللہ کا بندہ تو اصل نام عبد الکعبہ تھا اللہ کے رسول نے اس کو بدل کر کے عبداللہ رکھ دیا یہ ایک بات ہو گئی دوسرے آپ کے والد کا نام جو تھا جس سے آپ مشہور تھے ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی بعد میں اسلام لائے ہیں ابو قحافہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر کے نام سے مشہور ہے کتابوں کے اندر آپ جانتے ہیں سو بکر کا مطلب کیا ہے علامہ زمخشری نے اس کے اوپر روشنی ڈالتے ہوئے لکھا ہے کہ بکر کا مطلب ہے کہ انسان اپنی اعلیٰ اور برتر صفات عالیہ کے اندر تمام انسانوں کے اندر یکتا ہو تنہا ہو تو ایسے شخص کو کہتے ہیں بکر اور چونکہ حضرت ابو بکر یعنی عبداللہ یعنی سمجھے کہ عبدالکعبہ ان کی جو شخصیت تھی اور ان کی جو زندگی تھی یہاں تک کہ زمانے جاہلیت کے اندر بھی یہ تمام کے تمام مکے والوں کے اندر اور قبیلہ قریش کے اندر خاص طور پہ ان کی بہت ہی بلند شخصیت کے جو ہے یہ آدمی تھے
इनकी फयाजी बहुत मशहूर थी, जितना बड़ा दस्तखान इनका बिछता था लोगों के लिए किसी और का दस्तखान नहीं बिछता था। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इतने ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले थे। आप जानते हैं कि आमिर बिन फुहैरा, हज़रत बिलाल हबशी और इस जैसे और चार सहाबी का नाम है किताबों के अंदर कि जो ग़ुलाम थे इस्लाम ले आए और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने पैसे से उनको आज़ाद करवा दिया। ये अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत थी, आपकी फयाजी थी और इस्लाम के तई आपको इस कदर जो है जोश और जज्बा था कि वह अपने माल को किस कदर खर्च किया करते थे। मजीद में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो इस्लाम के लिए अपने माल को खर्च किया करते थे, मजीद इंशाअल्लाह उस पर गुफ्तगू होगी। उससे पहले मैं चाहूँगा कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के अंदर कैसे दाखिल हुए, इस सिलसिले के अंदर कई बातें। नंबर एक, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पहली वही नाजिल हुई ग़ार हिरा के अंदर, जिब्रील अमी तशरीफ़ लाए और जब सूरतुल अलक की वो पांच आयतें नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इक़रा रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, जिब्रील अमी से मुलाकात पहली मरतबा हुई थी और ग़ार हिरा के अंदर अल्लाह के रसूल जाकर के जो गोशा नशी हुआ करते थे, ये जो पूरा पीरियड है आपको मालूम होनी चाहिए कि ये तकरीबन छः महीने का पीरियड है। जब छः महीने अल्लाह के रसूल उस ग़ार हिरा के अंदर जाकर के खलवत नशीनी में अल्लाह के मुतालिक सोचा करते थे, इस कायनात का क्रिएटर कौन है, इस कायनात का खालिक कौन है, दुनिया के पैदाइश का मकसद क्या है, इंसान के वजूद का मकसद क्या है, इस तरह की तमाम के तमाम बातों के मुतालिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु टिफ़िन बनाकर दे दिया करती और आप टिफ़िन को ले जाते, ग़ार हिरा के अंदर बैठ जाते, सुबह से शाम हो जाती और इसी गौर व फिक्र के अंदर अल्लाह के रसूल जो है रहा करते थे कि छः महीना जब गुजरा तो परवरदिगार आलम ने आपको नबूवत से सरफराज किया, जबकि आपकी उम्र 40 साल की हुई। जब जो है जिब्रील अमी ये पाँच वर्सेस लेकर के आए, अल्लाह के रसूल के ऊपर एक खौफ सतारी हो गया। घर में आए, खदीजा से कहा बीवी से, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, कुरान मजीद ने कहा या अय्युहल मुज़म्मिल कुम फानज़िर व रब्बका फकब्बिर, कुरान के अंदर सूरह मुज़म्मिल नाज़िल हुई तो आपने कहा जम्मिलूनी जम्मिलूनी कि मुझे कंबल ओढ़ाओ, मुझे चादर ओढ़ाओ। कैफियत आपकी बदल गई थी, हज़रत खदीजा खौफ के साए में आ गई, डर गई, क्या हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा का सारा माजरा बयान किया तो खदीजा ने कहा कि आप लोगों के तई एहसान करने वाले हैं, आप लोगों के बारे में भलाई करने वाले हैं, आप मक्के के अंदर अमीन और सादिक के नाम से जाने जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला आपको ज़ाय नहीं करेगा, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं। एक रवायत के मुताबिक हज़रत खदीजा अपने चचाजाद भाई हज़रत वरका बिन नौफल, जो आसमानी किताबों के बेहतरीन आलिम थे, तौरात इंजील ज़बूर को उन्होंने पढ़ा था, उनके पास लेकर के गई। दूसरी रवायत के मुताबिक हज़रत खदीजतुल कुबरा ने अल्लाह के रसूल सल्लम के दोस्त हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल के साथ किया और अबू बकर सिद्दीक जो है लेकर के वरका बिन नौफल के पास गए। वरका इब्न नौफल के सामने जब ये बात आई कि क्या वाकया पेश आया, अल्लाह के रसूल डरे क्यों हैं, कौन आया था ग़ार हिरा के अंदर, जब आपने पूरी तफसील सुनाई तो वरका इब्न नौफल ने कहा कि मैंने जो किताबों के अंदर आखिरी नबी की बशारत और उसकी इंडिकेशंस, उसके अलामात जो मैंने किताबों में पढ़े हैं, ये मेरा पक्का और सच्चा इल्म कहता है कि वो शख्सियत तुम्हारी ही है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरी नबी बना करके भेजा है। काश जिस वक्त तुम नबूवत का ऐलान करोगे और उसके बाद तुम्हारी कौम तुम्हारी दुश्मन हो जाएगी, काश कि मैं उस वक्त मौजूद होता और मैं तुम्हारा साथ देता, तो शायद बहुत जल्द उसके बाद वरका इब्न नौफल का इंतकाल हो गया। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वरका बिन नौफल की तमाम बातें सुन रखी थी। एक दिन अबू बकर सिद्दीक बैठे थे हज़रत खदीजतुल कुबरा के भतीजे के पास, जिनका नाम था हकीम बिन हिज़ाम, गुफ्तगू कर रहे थे बैठ करके। अचानक हकीम बिन हिज़ाम की बांदी आई और उसने अपने आका हकीम बिन हिज़ाम से कहा कि ओ मेरे आका, आपकी फूफी खदीजतुल कुबरा ने
आज इस बात का ऐलान कर दिया है कि उसका शौहर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा ही नबी है जैसा कि हज़रत मूसा नबी थे, हज़रत ईसा नबी थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बांदी की उस गुफ्तगू को सुना। अबू बकर सिद्दीक़ वरक़ा बिन नौफल की वो गुफ्तगू सुन चुके थे पहले। ये तमाम की तमाम बातें रिकॉल हो रही थी उनके दिमाग के अंदर। मजलिस से उठ खड़े हुए, आकाए नामदार के पास तशरीफ़ ले गए और दरवाज़ा खटखटाया। नबी आखिरुज़्ज़मा बाहर निकले और उसके बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ओ अबू बकर, परवरदिगार आलम ने मुझे सारे इंसानों का नबी और तुम्हारा नबी बना करके भेजा है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फौरन अपना हाथ बढ़ाया और इकरार कर लिया कि मैं अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि आप जो है अल्लाह के रसूल हैं, आप जो है अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। उसी वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर को सिद्दीक का लकब, सिद्दीक का टाइटल दिया। एक बात यह हो गई। दूसरी बात, आप किताबों के अंदर पढ़ते हैं, बयानात के अंदर सुनते हैं कि जब मेराज से वापस तशरीफ लाए अल्लाह के रसूल और जब अहले मक्का के सामने आपने मेराज की पूरी कैफियत को, पूरे सफरनामे को बयान किया, आपने ये भी कहा कि मैं बैतुल मक़दिस भी गया था और वहाँ से फिर मैं वापस आया और कितनी देर के अंदर, जबकि जो वुज़ू का पानी था फजर में वो अभी पानी बह रहा था और जो दरवाजे की कुंडी थी वो अभी हिल रही थी, इतनी जल्दी आप जो है बैतुल मक़दिस तशरीफ ले गए और सातवां आसमान की सैर आपने कर लिया, ये कैसे मुमकिन था? अहले मक्का ने झुटला दिया, मजाक उड़ाया और कहे कि ओ मोहम्मद ठहरो, अभी तुम्हारे दोस्त अबू बकर को बुलाते हैं। अबू बकर को बुला करके लाए और कहा कि अय अबू बकर, तुम्हारा दोस्त मोहम्मद इस बात का दावेदार है कि वो जो है लम्हों के अंदर बैतुल मक़दिस जा कर के आ गया, सातवां आसमान की सैर करके आ गया, इसके खुदा ने इसको वहाँ बुलाया था, क्या तुम इस बात को यकीन करोगे? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हाँ, अगर मोहम्मद की ज़बान से ये बात निकलती है, अगर उनको इस बात का दावा है, तो मैं अबू बकर इस बात का ऐलान करता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला, आप सच्चे हैं, ये बिल्कुल सही बात है। उस मौके से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक का खिताब और सिद्दीक का टाइटल दिया है। मुमकिन है कि पहले दिया हो, शुरू शुरू के अंदर जब आपने नबूवत का ऐलान किया और बाद में जब मेराज का वाकया पेश आया उस मौके से अबू बकर ने तस्दीक की तो उस वक्त भी आपने सिद्दीक का टाइटल दिया। लिहाजा दोनों तरह की रवायतें मिलती हैं और ये दोनों तरह की बातें मुमकिन हैं। तो इस तरीके से अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सिद्दीक का टाइटल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। आपका जो एक उर्फियत थी, जो आप मशहूर थे, आपका जो लकब था वो अतीक भी था, और अतीक का मतलब होता है बहुत ही हसीन व जमील। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ही खूबसूरत, हसीन व जमील थे, जिस बुनियाद पे उनको अतीक भी कहा जाता था। बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि चूँकि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में अपना हाथ दे दिया और जैसे इस्लाम कबूल कर लिया, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम आज से अतीक हो। अतीक का एक मतलब होता है आज़ादी, गोया कि अब तुमने इस्लाम कबूल कर लिया है, अल्लाह की वहदानियत को कबूल कर लिया है, अब जन्नत के अंदर तुम्हारा ठिकाना है और जहन्नम से तुमको आज़ादी मिल चुकी है। अगर कोई रसूल की रिसालत का इनकार करता है, अल्लाह की वहदानियत का इनकार करता है, तो उसके लिए जहन्नम है, लेकिन जो मुवाहिद हैं, जो रसूल की रिसालत को मानने वाले हैं, उसको जहन्नम से आज़ादी है। ऐ अबू बकर, आज से तुम अतीक हो। तो इस तरीके से अतीक का मतलब आज़ादी के हैं, और ये टाइटल भी, ये लकब भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिया था। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने चार शादियाँ की, हिजरत से पहले दो मक्के के अंदर और हिजरत के बाद मदीने के अंदर आपने दो शादियाँ की। चार बीवियों से आपके छः बच्चे थे। मक्के के अंदर आपने सबसे पहले जो शादी की है वो लड़की थी कतीला बिनते अब्दुल उज़्ज़ा। इस कतीला से हज़रत अस्मा
رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ ابن زبیر کی والدہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی وائف، یہ اسماء جو ہے پیدا ہوئی ہیں قتیلہ سے، اور ایک بیٹا جن کا نام تھا عبداللہ، یہ بھی پیدا ہوئے قتیلہ سے، اور حضرت اسماء نے بھی اسلام کو قبول کیا ہے. اسلام کے قبول کرنے والوں کی فہرست میں 15ویں نمبر پہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آتا ہے. آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جب اللہ کے رسول غار ثور کے اندر جا کر کے ہجرت کے موقع سے چھپے تھے ابو بکر صدیق کے ساتھ، تو یہ وہ اسماء تھیں کہ جو کھانے پینے کا انتظام کیا کرتی تھی. آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں یہی اسماء کے بھائی حضرت عبداللہ تھے کہ جو خبر رساں کے طور پہ کام کیا کرتے تھے مکے میں. ڈس بلیورس آف مکہ حضور کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، کیا سازشیں کر رہے ہیں، یہ تمام کی تمام باتیں جا کر کے چھپ کر اللہ کے رسول کو، حضرت ابوبکر صدیق کو غار ثور کے اندر پہنچا دیا کرتے تھے. تو یہ اسماء تھی اور عبداللہ، یہ دونوں کے دونوں اسلام کے اندر داخل ہوئے ہیں. دوسری جو بیوی تھی حضرت ابوبکر صدیق کی مکے کے اندر، وہ تھی ام رومان، اور ام رومان سے جو بچے پیدا ہوئے ہیں وہ ہیں حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہا، امہات المومنین کے اندر سے جن کا شمار ہے. اور دوسرے حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر، یہ وہی عبد الرحمن ابن ابی بکر ہیں جو بہت بعد میں ایمان لائے، جنگ بدر کے اندر کافروں کے ساتھ تھے، اور جب اسی طریقے سے غزوہ احد کے اندر اللہ کے رسول کے خلاف تھے، اپنے باپ کے خلاف تھے، اور غزوہ خندق کے اندر، غزوہ احزاب کے اندر بھی جو ہے اللہ کے رسول کے خلاف تھے، بعد میں چل کر کے ایمان لائے ہیں. جب ایمان لائے ہیں تو عبد الرحمن ابن ابی بکر نے ایک دن اپنے باپ حضرت ابو بکر صدیق سے کہا کہ ابو جان، کئی مرتبہ میدان بدر کے اندر آپ میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، لیکن محبت پدری نے، باپ کی محبت نے میری تلوار کو روکے رکھا، ورنہ آپ کی گردن اڑا دی جائے. قربان جائیے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی جانفاری کے اوپر اور اسلام کے اوپر مر مٹنے کا، اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو قربان کر دینے کا جو جذبہ تھا ابو بکر صدیق کے اندر، ان کا کیا جواب تھا؟ کہتے ہیں کہ بیٹے، خدا کی قسم، اگر تو ابو بکر کی تلوار کے نیچے آ جاتا تو میں تیری گردن اڑا دیتا، کیونکہ تو باطل پہ تھا، میں حق پہ تھا. میں نہیں جانتا، میں نہیں پہچانتا کہ تو میرا بیٹا ہے، چونکہ اس وقت تو اسلام کے خلاف لڑ رہا تھا. یہ وہی ابو بکر، یعنی عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں کے دونوں، یعنی حضرت عائشہ، حضرت عائشہ اور عبد الرحمن ابن ابی بکر، یہ دونوں کے دونوں ام رومان کے بیٹے ہیں، اور یہ دونوں شادیاں مکے کے اندر ہوئی ہیں زمانۂ جاہلیت کے اندر. جب مکے سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے ہیں تو یہاں آپ نے دو شادیاں کی ہیں ہجرت کے بعد مدینہ کے اندر. ایک تھی حبیبہ بنت خارجہ، اور حبیبہ بنت خارجہ سے آپ کو ایک لڑکی پیدا ہوئی ہے جن کا نام تھا ام کلثوم، یہ بھی مسلمان ہوئی ہے. اور اس کے بعد جو چوتھی شادی ہے وہ ہے اسماء بنت عمیس، بیٹی بھی اسماء ہے لیکن یہاں بیوی بھی چوتھی اسماء ہے، اسماء بنت عمیس. اور یہی وہ اسماء بنت عمیس ہے کہ جن کے متعلق میں نے آپ کو جب حج کی گفتگو چل رہی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو آخری حج کیا ہے سن 10 ہجری کے اندر، جس کو ہم حجۃ الوداع کے نام سے جانتے ہیں، حجۃ الوداع کے موقع سے اللہ کے رسول کے ساتھ صحابہ کرام کا ایک جمع غفیر تھا. جب مدینہ سے باہر نکل کر ذو الحلیفہ کے مقام کے اوپر، جو میقات ہے مدینہ والوں کے لیے حج کے لیے، میقات کا مطلب کیا ہے آپ جانتے ہیں کہ بغیر احرام کے اس جگہ کو ہم کراس نہیں کر سکتے، کراس کر دیتے ہیں تو دم واجب ہوتا ہے، یعنی ایک بکرے یا بکری کی قربانی آپ کے اوپر واجب ہوتی ہے، یہ میقات کہلاتا ہے. تو مدینہ والوں کا میقات ذو الحلیفہ ہے، اللہ کے رسول نے وہاں پڑاؤ ڈالا، آپ نے احرام باندھا، تمام صحابہ نے احرام باندھا، ابو بکر بھی موجود تھے، پوری کی پوری امہات المومنین جو باحیات تھیں اس وقت وہ بھی موجود تھیں، اور ابو بکر کی یہ بیوی کون، اسماء بنت عمیس، یہ بھی موجود تھیں اور یہ پریگننٹ تھیں. اور ذو الحلیفہ کے مقام کے اوپر حالت احرام کے اندر ایک لڑکا پیدا ہوا ہے اسماء بنت عمیس سے ابو بکر کے بیٹے، جن کا نام ہے محمد ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس طریقے سے دو بیویاں آپ کی زمانۂ جاہلیت کے اندر مکے میں،
اور ہجرت کے بعد دو بیویاں حبیبہ بنت خارجہ اور اسی طریقے سے اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا. تو یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے جو بچے تھے جو آپ کی بیویاں تھیں اس کے متعلق تھی. پھر آپ یہ بھی جانیں گے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خود صحابی ہیں, عبد الرحمن ابن ابی بکر صحابی ہیں. اس طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ حضرت جو عبداللہ ہیں وہ طائف کی جنگ کے اندر تیر لگنے سے مرے ہیں, شہید ہوئے ہیں. پہلی بیوی سے جو بیٹا ہے عبداللہ اسما کے بھائی, اور حضرت اسما بھی اسلام میں داخل ہوئی ہیں. اس طریقے سے آپ کے والد جو ابو قحافہ ہیں یہ بھی اسلام کے اندر داخل ہوئے ہیں. تو گویا کہ یہ ایسا خاندان ہے کہ جس کے اندر کئی صحابی مل جاتے ہیں اور سب کے سب مسلمان ہوئے ہیں, اسلام کی دولت سے جو ہے سب کے سب نوازے گئے ہیں. تو یہ بڑی جو ہے ایک حیثیت حاصل ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان کیا اور مکے کے اندر آپ نے 13 سالہ زندگی گزار دی, 13 سال 13 ایئرس. اس کے بعد یہ بڑے بڑے جو رؤسا تھے انہوں نے اللہ کے رسول کا کام تمام کرنے کا ارادہ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ یہاں سے ہجرت کر کے آپ مدینہ چلے جائیں, چونکہ مدینہ کے اندر تقریباً 80 کے آس پاس لوگ اسلام میں داخل ہو چکے تھے. تو اسلام کے پھیلنے پھولنے کے لیے مکے سے زیادہ مدینہ کی سرزمین بہتر تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ مدینہ چلے جائیں. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے ساتھ میں لیا, اور پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور آپ جا کر دونوں غار حرا کے اندر, سوری غار حرا نہیں غار ثور. ثور کا مطلب آتا ہے جو گائے ہو یا بیل ہو, جو اس کی کوہان ہوتی ہے اوپر, وہ جو پہاڑ ہے جو غار ہے جہاں پہ, اس کی شکل بھی اسی طرح کی ہے. اس مناسبت سے اس کا نام پڑ گیا ثور. غار ثور میں آپ جا کے چھپے ہیں, 3 دن 3 راتیں آپ نے وہاں پہ گزاری ہیں, اور کھانے پینے کا انتظام حضرت اسماء کیا کرتی تھی. اسی طریقے سے جو عبداللہ تھے وہ خبر رساں کے طور پہ کام کیا کرتے تھے. اب پورا کا پورا آپ واقعہ آپ وہاں سے جانتے ہیں, مزید تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. اب اللہ کے رسول 3 دن کے بعد یہاں سے نکلے ہیں, لیکن ایک خاص بات ابو بکر کی ذہن میں رہے کہ جو اسلام کے لیے جان نثاری تھی اور جو رسول سے محبت تھی, اس کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ ابو بکر مکہ مکرمہ کے اندر بہت ہی چوٹی کے تاجروں میں آپ کا شمار ہوتا تھا, بہت بڑے بزنس مین تھے. جس وقت نکلے ہیں اللہ کے رسول کے ساتھ مدینہ کو ہجرت کے لیے, جب غار ثور میں جا کے چھپے ہیں, تو اس وقت آپ کے پاس جو کل رقم تھی پوری کی پوری ملکیت وہ 40,000 درہم تھے, اور 40,000 درہم بہت بڑی قیمت ہوتی ہے اس زمانے کے اعتبار سے. 1 درہم بھی اپنے گھر والوں کے لیے نہیں چھوڑا. پتہ نہیں قسمت کیا کام آئے, کیا ضرورت پیش آ جائے, اللہ کے رسول ہمارے ساتھ ہیں. اور جب باپ کو پتہ چلا, ابو قحافہ کو, کہ ابو بکر تو نکل گیا ہے, چلا گیا ہے, لیکن اس وقت ابو قحافہ اندھے ہو چکے تھے, ابو بکر کے والد اندھے ہو چکے تھے, نابینا ہو چکے تھے. جب بچیوں نے کہا, عائشہ نے اسماء نے, کہ والد صاحب چلے گئے ہیں, تو ابو قحافہ پریشان ہو گئے. بولے ٹھیک ہے ابو بکر چلا تو گیا, لیکن کیا کچھ ہمارے خرچ کے لیے کھانے پینے کے لیے کچھ چھوڑ کے بھی گیا یا نہیں گیا؟ لیکن پوتریوں نے, عائشہ ہیں اسماء ہیں, ان لوگوں نے اپنے دادا کو کیسے بہلایا, ابو قحافہ کو کیسے بہلایا. آتا ہے کتابوں کے اندر کہ ایک چھوٹی سی تھیلی لے لی اور اس تھیلی کے اندر بہت سارے کنکر ڈال دیے, چھوٹے چھوٹے پتھر ڈال دیے, اور اوپر اٹھا دیا تھیلی کو اور اپنے دادا کے ہاتھ کو پکڑ کے اوپر اٹھایا اور ہاتھ کو اس تھیلی کے اندر لگا دیا اور اس کو ہلا کر کے آواز پیدا ہی بتایا کہ دیکھیے ابو جان تو چلے گئے ہیں, لیکن بہت سارے درہم و دنانیر چھوڑ کے گئے ہیں, ان کے ذریعے سے ہم اپنی زندگی کو آسانی کے ساتھ گزار سکتے ہیں. یہ کیفیت تھی بچیوں کی,
और ये मोहब्बत थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने सारे के सारे माल को अल्लाह के दीन की खातिर, रसूल की खातिर जो है कुर्बान करने। यही अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो वाक़िया, जब आप मदीने के अंदर जाएंगे तो जब अहले रूम से मुकाबला था मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब ग़ज़वे तबूक का वाक़िया पेश आया है तो अल्लाह के रसूल ने मस्जिद के अंदर मिंबर से बार बार ऐलान किया है कि तुम लोग मदद करो, अपने माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। उस मौके से हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इत्तफाक से मेरे पास बहुत माल था उस ज़माने में, मैंने उसको आधा आधा कर दिया, आधा मैंने अपने घर वालों के लिए छोड़ दिया और आधा माल ले जाकर रसूल की खिदमत में दे दिया। और मैंने ये सोचा कि हमेशा अबू बकर जो है अल्लाह के रसूल के लिए और अल्लाह के दीन के लिए माल खर्च करने में हमसे सबकत ले जाता है, इंशाअल्लाह इस वक्त जो है मैं अबू बकर के ऊपर बाजी ले जाऊंगा, सबकत ले जाऊंगा। वहां मुसाबिकत, एक दूसरे की दौड़, एक दूसरे का मुकाबला किस लिए होता था? अच्छाइयों के लिए, नेकियों के लिए, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए, अपने माल को अल्लाह के लिए कुर्बान करने के लिए, ये उनका मुकाबला होता था। मुसाबिकत वहाँ भी थी, मुकाबला वहाँ भी था, लेकिन अच्छाई का, अल्लाह के लिए अपने माल को खर्च करने का, कुर्बानी करने का। लेकिन आज हम मुसलमानों का मुकाबला भी है आपस के अंदर, कैसा मुकाबला है, एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश किस तरह करते हैं कि अगर उसके पास इतना माल है तो मेरे पास उससे ज़्यादा हो जाए, वो इतनी हैसियत का मालिक है मैं इससे ज़्यादा बन जाऊँ। लेकिन वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार थे वो लोग। इस्लाम आबियार, इस्लाम की आबियारी इतनी आसानी के साथ नहीं हुई। अपने वजूद को मिटा दिया सहाबा किराम, अपने आप को कुर्बान कर दिया, अहले आयाल को, बीवी बच्चों को, माल दौलत को, दुनिया को छोड़ दिया, तो जो है इस्लाम की आबियारी हुई। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम कलमे तौहीद के पढ़ने वाले हैं। इकबाल ने कहा था कि ये माल व दौलत दुनिया, ये रिश्ता व पैवंद, हमारी जो कैफियत है आज, ये माल व दौलत दुनिया, ये रिश्ता व पैवंद, बुतान वहम गुमा ला इलाहा इल्लल्लाह। ये रिश्ते, ये नाते, ये दुनिया की माल व दौलत जिसके पीछे हम पड़े रहते हैं और इसी में हमारा मुकाबला होता है, इसी माल को हमने खुदा बना लिया, इसी रिश्ते व नाते को हमने खुदा बना लिया, लेकिन जिसको बनाना चाहिए था अल्लाह, उसके रसूल को, दीन को, इस्लाम को, हमने उसको पसे पुश डाल दिया। ये माल दौलत दुनिया, ये रिश्ता व पैवंद, बुतान वहम गुमा, ये तो तुम्हारे ख्वाब व ख्याल के बुत हैं जिसको तुमने माबूद बना रखा है, अपने पैसों को, अपनी दौलत को और दुनिया के हैसियत को, दुनिया की जाह जलाल को। उनकी निगाह के अंदर ये इसकी कोई हैसियत नहीं थी, सिर्फ़ और सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की हैसियत थी उनके नज़दीक, सबसे ऊपर यही चीज़ थी और यही ईमान का सबसे ऊंचा ग्राफ था उनके नज़दीक। अब हमारे ईमान का ग्राफ कितना नीचे आ चुका है, हम सब अपनी अपनी दामन के अंदर झांक करके बखूबी उसको देख सकते हैं। बुजुर्ग दोस्त, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए, उमर फारूक सोच रहे थे कि आज मैं अबू बकर के ऊपर बाजी ले जाऊंगा। अबू बकर तशरीफ लाए, उमर आए तो पूछे, आए उमर घर वालों के लिए क्या छोड़ के आए हो? बोले, अल्लाह के रसूल, मैंने अपने माल को आधा आधा कर दिया है, आधा घर वालों के लिए रख दिया है मैंने और आधा आप ग़ज़वे तबूक के अंदर काम आएगा, आपकी खिदमत में ये माल है। अबू बकर सिद्दीक तशरीफ लाए, बोले, अरे अबू बकर, घर वालों के लिए क्या छोड़ कर आए हो? अबू बकर ने कहा कि अल्लाह के रसूल, कुछ नहीं छोड़ा, पूरा माल लेके आ गया हूँ। इकबाल ने कहा था, परवाने को चिराग और बुलबुल को फूल बस, परवाने को चिराग और बुलबुल को फूल बस, सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस। आपकी ज़ाते गिरामी हमारे लिए यही सब कुछ है, हमारा कुल सरमाया जिंदगी का आपकी ज़ाते गिरामी है और कुछ नहीं। वहां निकले थे गारे सौर के लिए, 40,000 दिरहम को साथ ले लिया था, एक दिरहम भी नहीं छोड़ा था घर वालों के लिए। ग़ज़वे तबूक के अंदर अल्लाह के रास्ते में देने का मामला आता है तो बोलते हैं कि आपकी शख्सियत काफी है, घर वालों के लिए क्या छोड़ूं? उमर फारूक ने कहा कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जाहिर है कि फिर आप सबकत ले गए, आपके ऊपर सबकत ले जाना मुमकिन नहीं है,
तो ये जानसारी थी, ये कुर्बानी थी अपने माल की और अपने आप की, अपनी आल औलाद की, इस्लाम के लिए रसूल की मोहब्बत में आप सब कुछ लुटाने के लिए तैयार थे कि इस तरह की कैफियत कहीं और आपको नज़र नहीं आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल के साथ मदीना तशरीफ़ लाए और मदीने में आने के बाद आपको मालूम है कि एक बार आप उस तारीख पे नज़र दौड़ाएं कि अल्लाह के रसूल की पैदाइश होती है 571 ईस्वी के अंदर, ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से चले जाने के 571 ईयर्स के बाद नबी आखिरुज़्ज़मा दुनिया में तशरीफ़ लाते हैं। उसके बाद 610 ईस्वी अल्लाह के रसूल ने अपनी नबूवत का ऐलान किया है और मक्के में 13 साल रहे हैं। तो उसके बाद फिर जो है अल्लाह के रसूल तकरीबन 622 के अंदर आप हिजरत करके जाते हैं मदीने के अंदर और मदीने के अंदर 632 10 साल मदीने में रहे हैं। तो 632 ईस्वी के अंदर यानी 10 साल गुजार के 11वीं हिजरी, जब हिजरी कैलेंडर शुरू होता है आपके सामने बात आ चुकी है, तो 11वीं हिजरी के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल पीर का दिन था, अल्लाह के रसूल इस दुनियाए फ़ानी से दुनियाए जाविदानी की तरफ रहलत फरमाते हैं। सन 11 हिजरी के अंदर 12 रबीउल अव्वल की तारीख थी, पीर का दिन था। अब सवाल ये था कि मुसलमानों को लीड कौन करेगा, मुसलमानों का लीडर कौन होगा, रसूल का जानशी कौन होगा। तो इंडिकेशन और इशारात तो इस बात की गवाही दे रहे थे कि उस मनसब के ऊपर, मनसब खिलाफत के ऊपर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आना चाहिए था, क्योंकि जब आप हालत मर्ज में थे और नमाज पढ़ाने की हालत में नहीं थे तो आपने इमामत के लिए किसी और को आगे नहीं बढ़ाया था, वो शख्सियत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो इमामत का इतना बड़ा मकाम और मर्तबा कि अल्लाह के रसूल ने अपने मकाम पे अबू बकर सिद्दीक को भेजा, तो ये इशारा था कि अबू बकर सिद्दीक खलीफा बने। लेकिन वहाँ पे खिलाफत के मसले ने इतना ज़्यादा ज़ोर पकड़ा कि करीब था कि अभी अल्लाह के रसूल की तजवीज़ व तकफीन नहीं हुई है, अभी मदफून नहीं हुए हैं, अभी जनाजे की तैयारी चल रही है, कब्र खोदी जा रही है। लेकिन एक तरफ मुहाजरीन जो मक्के से मदीना आए थे माइग्रेट होकर के सहाबे किराम कबीले कुरैश के लोग थे, दूसरी तरफ मदीने के जो अनसार थे जिन्होंने मदद किया था मुहाजिरों की, अपनी ज़मीन जायदाद को तकसीम करके दिया था, अपनी दो बीवियों में से एक बीवी को तलाक दे करके मुहाजिरों के हवाले किया था कि तुम उससे शादी कर लो, तो बड़ी खिदमात थी अनसार की भी इस्लाम के लिए। एक तरफ अनसार का मजमा है, दूसरी तरफ जो है मुहाजरीन का मजमा है। एक बहुत बड़ी शख्सियत थी जिनका नाम था शायद के साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अनसार के अंदर थे। उन्हीं के मकान के बाजू में एक छप्पर डाला हुआ था टीन शेड की तरह, जिसको सकीफा बिन साइरह कहा जाता है, उसके अंदर लोग जमा थे। दो कबीले बहुत मशहूर थे मदीने के अंदर, औस और खजरज। औस और खजरज में हमेशा बहुत ही तकरार रहती थी, एक दूसरे के जानी दुश्मन थे लोग। खजरज ज़्यादा पावरफुल था औस के मुकाबले में। ये जो साद बिन उबादा थे ये खजरज के आदमी थे, सहाबी थे। इनका ये दावा था कि कोई भी खलीफा होगा वो अनसार के अंदर से होगा, मदीना के अंदर से, मुहाजिरों के अंदर से खलीफा नहीं होगा। मुहाजिरों के अंदर कबीले कुरैश, बड़े बड़े सहाबा जिन्होंने अपना सब कुछ लुटा दिया था इस्लाम के लिए, मक्के के अंदर अपने घर बार बीवी बच्चे सब कुछ छोड़ कर के आए थे। इनका ये दावा था कि अगर खलीफा होगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो वो खलीफा मुहाजिरों के अंदर से होगा। अब बताइए कि मुसलमानों की दो ग्रुह के अंदर अगर ये मामला तूल पकड़ता तो पता नहीं कितनी खूनरेजी होती और कितना फितना व फसाद की नज़र सारे के सारे मुसलमान और सहाबे किराम उस वक्त हो जाते। ये गुफ्तगू चल रही थी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
कब्र के खोदने और अल्लाह के रसूल की तजहीज़ और तकफीन के अंदर मसरूफ थे, उनको पता नहीं। अबू बकर सिद्दीक को पता नहीं। हजरत उमर फारूक की कैफियत तो कुछ अलग थी, तलवार लेकर के निकल गए। जिसने भी अगर ये कहा कि मोहम्मद दुनिया से जा चुके हैं तो उमर की तलवार होगी, उस शख्स की गर्दन होगी, अपने आप में नहीं थे। अबू बकर सिद्दीक की वो शख्सियत थी कि जिसने तमाम के तमाम लोगों को सर्द किया, ठंडा किया और एक तकरीर किया आपने और कहा कि अरे लोगों, जो शख्स मोहम्मद को पूजता था उनको याद होनी चाहिए कि मोहम्मद की शख्सियत दूसरे रसूल से कुछ अलग नहीं थी। दुनिया के अंदर बहुत सारे रसूल आए, नबी आए, लेकिन वो भी दुनिया से चले गए। इसी तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक रसूल बनकर के दुनिया में आए थे, अब वो दुनिया से चले गए। तो आए लोगों, जो शख्स मोहम्मद को पूजता था वो तो ये कह सकता है कि मोहम्मद अभी भी जिंदा है, लेकिन जो शख्स मोहम्मद की ताबेदारी करता था और जो शख्स अल्लाह की पूजा करता था, अल्लाह को अपना खालिक व मालिक मानता था, उनको मालूम होनी चाहिए कि अल्लाह हुवा हय्युल ला यमूत, वो जिंदा है, वो कभी मरने वाला नहीं है। लेकिन जो शख्स मोहम्मद को पूछता था उनको मालूम होनी चाहिए कि मोहम्मद एक रसूल थे, एक इंसान थे, दुनिया में आए और दूसरे रसूलों की तरह वो भी दुनिया से चले गए। जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये खिताब किया और कुरान मजीद की वो आयत पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत सिवाय रसूल के और कुछ नहीं थी। कद खलत मिन कब्लिही रसूल, वो भी गुजर गए जैसे दूसरी उम्मतें गुजर गई, दूसरे रसूल दुनिया में आकर चले गए। अफई माता, अगर वो मर जाएं, अगर वो दुनिया से चले जाएं, औ कुतिलन कलबतुम अला आकाबिकुम, तो क्या तुम लोग फिर से अपनी पुरानी रविश पर लौटाओगे? मोहम्मद के जाने के बाद तुम लोग फिर से जमाने जाहिलियत के नक्श कदम पर आ जाओगे? नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम दुनिया से जा चुके हैं। कुरान ये कहता है कि मोहम्मद दुनिया में आए और दूसरे रसूल की तरफ वो भी आए, जैसे दूसरे रसूल चले गए ये भी चले गए। तुम लोग जो है अल्लाह की वहदानियत को थामे रहो, अल्लाह के रसूल अब दुनिया में बाहयात नहीं है। अल्लाह के अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये स्पीच दिया तो मजमा थम गया। उसके बाद पता चला कि दूसरा मार्का तो उधर है, खिलाफत का, अल्लाह के रसूल के बाद खलीफा कौन होगा? अबू बकर सिद्दीक को पता चला, लोगों का गुरुह जमा है, हज़रत उमर फारूक को पता चला, हज़रत अबू उबैदा इब्ने जर्राह को पता चला, तीनों के तीनों वहाँ पहुँचे। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अच्छा मुहाजिरों के ये अनसार के अंदर से बाज़ लोगों का ये कहना था कि अगर झगड़ा है खिलाफत के ऊपर तो एक खलीफा मुहाजिरों में से हो और दूसरा खलीफा अनसार में से हो, लेकिन अगर दो खलीफा बन जाए तो यह भी झगड़े की बात थी, मामला सुधरने वाला नहीं था। ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अय लोगो, अय मुहाजिरो, तुम्हारा बहुत एहसान है, अय अनसार के लोगो, तुम्हारा बहुत एहसान है, तुमने इस्लाम के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया है, तुम्हारे एहसान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। तुम ही वो हो जिसने इस्लाम की आबियारी की है, जिसने इस्लाम को मजबूत किया है, लेकिन आज अगर तुम्हारी ही वजह से इस्लाम की जड़ों के अंदर रखना पैदा हो जाए, यहाँ तफरका पैदा हो जाए, इख्तलाफ पैदा हो जाए, मुसलमान आपस में एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएं, ये तुम्हारे लिए कभी भी सजावार नहीं है, ये अच्छी बात नहीं होगी। लिहाजा अगर तुमको खलीफा चुन लिया जाए, अगर अनसार को खलीफा चुन लिया जाए, तो फिर वहाँ पर तुम्हारे दो ग्रुप, एक औस है, दूसरा खजरज है, और तुम दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हो, यहाँ पे लड़ाई झगड़ा हमेशा चलता रहेगा, लिहाजा यहाँ पे खिलाफत का सवाल ही पैदा नहीं होता। औस से खलीफा बनेगा या खजरत से खलीफा बनेगा? थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि अंसार के अंदर से खलीफा बन गया, लेकिन तुम्हें मालूम है अरब की हिम्मत को और अरब की जो ख्वाहिश है और उनकी जो तबीयत है वो तुमको मालूम है कि सिवाय कुरैश के कोई भी कबीले के लोग किसी और की इमामत और सियादत और क़यादत को कबूल करने के लिए तैयार नहीं होंगे, एक बहुत बड़ा फितना और फसाद पैदा होगा। लिहाजा बेहतर यह होगा कि कुरैश के अंदर से खलीफा हो, और फिर उसी के अंदर से बादशाहबा ने यह भी कहा कि अल आइम्मतु मिन कुरैश, अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि हमेशा इमामत और खिलाफत कुरैश के लोगों को मिलनी चाहिए, क्योंकि कुरैश का दबदबा था, सारे के सारे कबाइल के लोग कुरैश से डरते थे और दूसरे कबाइल वालों का इतनी धाक नहीं थी। लिहाजा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि खलीफा से हो,
और तुम जो है मुशीर हो, कोई भी फैसला तुम्हारे मशवरे के बगैर नहीं किया जाएगा, लिहाजा तुम सपोर्ट करो। इस तरीके से गुफ्त शनीद के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि तुम्हारे सामने उमर फारूक की शख्सियत मौजूद है, तुम्हारे सामने उबैदा बिन जर्राह की शख्सियत मौजूद है, वह अपना हाथ उनके हाथ में दो, बैत कर लो। हज़रत उमर फारूक ने कहा कि मैं इसका अहल नहीं हूँ। उबैदा बिन जर्राह ने कहा कि मैं भी नहीं हूँ। और सबसे पहले आगे बढ़कर हज़रत उमर फारूक ने या एक और सहाबी जिनका नाम जो है बशीर बिन साद आता है, उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक के हाथ में अपना हाथ दे दिया। उमर फारूक आगे बढ़े, इस तरीके से उबैदा बिन जर्राह आगे बढ़े, और इस तरीके से एक बहुत बड़ी जमात ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना खलीफा बना लिया। दूसरे दिन मस्जिद में जाकर के आपने फिर से जो है बयात ली, और इस तरीके से हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे पहले खलीफा बन गए। आपको मालूम होनी चाहिए कि अहले तशय्यो का जो झगड़ा है वो इमामत का है, और हमारे दरमियान मुसलमानों के दरमियान और अहले तशय्यो शिया लोगों के दरमियान जो सबसे बड़ा इख्तलाफ है, उसकी एक ही बुनियाद है, वो है इमामत और खिलाफत। हम ये कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के बाद लीड कौन करेगा मुसलमानों को, उसके लिए खलीफा होनी चाहिए। अल्लाह के अहकाम को बंदों के दरमियान जो इम्प्लीमेंट करने वाली शख्सियत होगी वो खलीफा की होगी। खलीफा जवाबदेह होगा कौम के सामने, अल्लाह के सामने। अहले तशय्यो का यह कहना है कि नहीं नहीं, ये इमामत होनी चाहिए। अल्लाह के रसूल को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी बना करके भेजा, और ये मनसूस तरीके से नबी के बाद उनके ख़ानदान के अंदर ये इमामत का सिलसिला चलता हुआ खुद ब खुद आ जाता है। इसके अंदर बंदे को कोई इख्तियार हासिल नहीं है कि किसी को इमाम बना दे, किसी को खलीफा बना दे। लिहाजा खिलाफत से ये इस्लामी कानून नहीं चलेगा, इस्लामी हुकूमत इमामत से चलेगा। लिहाजा उन्होंने इमामत का कॉन्सेप्ट लिया, और हम लोगों ने यानी अहले सुन्नत वल जमात ने खिलाफत का कॉन्सेप्ट लिया। अब उसके बाद जो इमामत का झगड़ा है, कितने इमाम हैं, इतना आशरिया है, 12 इमाम हैं उनके, फिर उसके अंदर बोहरे हैं, आगा खानी हैं, इस्माइलिया है, करामता है, जाहिर सी बात है कि इन तमाम के ऊपर काफ़ी वक्त दरकार है कि गुफ्तगू की जाए, तो इंशाल्लाह ये एक अलग चैप्टर है। यहीं से सुन्नत सुन्नी और शिया का जो ग्रुप अलग अलग हुआ है, इंशाल्लाह मुहर्रमुल हराम का महीना भी आ रहा है, मज़ीद उससे गुफ्तगू होगी। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खिलाफत संभालने के बाद जो काम किया है वो भी काबिल तारीफ़ है, और मैं चाहता था कि उसके ऊपर भी रोशनी डालूँ, लेकिन वक्त का दामन इतना तंग है, और बार बार जो है मुझे ये कहना पड़ रहा है कि मैं माजरत खाऊँ कि वक्त ज़्यादा हो गया है, और ऑलरेडी आज भी वक्त ज़्यादा हो गया है। लिहाजा मैं मज़ीद जो है इंशाअल्लाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शख्सियत के ऊपर और उनके जो काम हैं खिलाफत के बाद, किस तरीके से मुर्तदों के ख़िलाफ़, मानईन ज़कात के ख़िलाफ़, बाज़ लोग नमाज को कम करवाना चाह रहे थे उनके ख़िलाफ़, बाज़ लोग मुद्दई नबूवत थे, बहुत सारे नबूवत के दावेदार पैदा हो गए उस ज़माने में, औरतें भी नबूवत की दावेदार हो गईं, तो ये तमाम के तमाम जो फितने थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किस तरीके से उनको दबाया, सर किया, इंशाअल्लाह तबारक व तआला मज़ीद उस पर गुफ्तगू होगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला हम तमाम लोगों को सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुन्नत से पहले एक ज़रूरी ऐलान समाप्त करते चले जाएँ। बड़ी अच्छी बात थी कि आपके सामने हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो जानसारी थी इस्लाम के लिए, 40,000 दिरहम, एक रुपया भी नहीं छोड़ा। ग़ज़वे तबूक में क्या लेके आए हो अबू बकर? सारा माल लेके आ गया, उमर ने आधा आधा कर दिए थे। लिहाजा अब आपकी बारी है, आप क्या करने वाले हैं? ऐलान ये है कमेटी की तरफ से कि जो मस्जिद की खिड़कियां आपको नज़र आती हैं ये ओपन करने वाली हैं। कई मरतबा लोगों को जो है उससे तकलीफ़ हो जाती है, मार लग जाती है, लिहाजा स्लाइडिंग विंडो लगाने का प्रोग्राम है। कुल ख़र्चा उसका जो मेंशन किया गया है वो 85,000 है। अब अगर अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को इतना माल दिया है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रूह अगर उनके अंदर उतर के आ जाए तो पूरा का पूरा काम करवा दें एक ही आदमी? अगर ऐसा नहीं है तो एक खिड़की के ऊपर जो खर्च होगा वो 8,500 रुपीज़। तो
अगर फर्दन फर्दन चाहें तो एक खिड़की बनवा दें 8,500 पर हेड, और जो बेचारे उससे भी कम देना चाहते हैं वो भी दे सकते हैं। तो मज़ीद मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है कि आपको अल्लाह के घर को बनाने के लिए, मज़ीद आगे मेरी गुफ्तगू होती कि अल्लाह के रसूल ने किस तरीके से मस्जिद बनाई और किस तरीके से लोगों ने मस्जिद के लिए अपनी ज़मीनें वक्फ किए, अपनी जायदाद को। वक्त नहीं है इंशाल्लाह, तो फिर उस पर भी गुफ्तगू होगी मेरी इंशाल्लाह। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कमेटी की तरफ से, मैं अपनी तरफ से भी आपसे मुअद्दबाना इल्तिमास है कि मस्जिद अल्लाह का घर है, और जाहिर सी बात है कि आपकी जो रकम होगी वो डायरेक्ट फॉर द सेक ऑफ अल्लाह ओनली, अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रज़ा के लिए। जब तक लोग आते रहेंगे, नमाज पढ़ते रहेंगे, हम दुनिया से चले भी जाएं, तो इंशाल्लाह इसका अजर व सवाब हमको जो है मरने के बाद भी मिलता रहेगा। तो या दुनिया से जो लोग जा चुके हैं, आप उनके नाम के ऊपर भी सवाब की नीयत से आप दे सकते हैं अपना माल। तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह तबारक तआला आप लोग ज़रूर ज़रूर जो है इस बात की तरफ तवज्जो देंगे। बस इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। जो हज़रात सुन्नत से फारिग नहीं है, सुन्नत से फारिग हो जाएँ।